वालेकुम दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए डाबा स्टाइल पकोड़े रेसिपी जो पिशौरी पकोड़े होते हैं पिशोर के अमूमा दुकानों में जो आप ये पकोड़े खाते तो कमर्शियल रेसिपी आपके साथ हम शेयर करने जा रहे बिल्कुल आसान और इज़ी तरीके से और इतने मज़ेदार ये प्याज़ वाले पकोड़े होते तो ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी किस्म के ये पकोड़े हैं तो चलिए वक्त जाए के बग़ैर रेसिपी की तरफ तो सबसे पहले हमने यहाँ पे प्याज़ लिए पाँच तकरीबन इसका वज़न साढ़े सात सौ ग्राम तीन सौ मतलब तीन पाव ये प्याज़ है सात सौ पचास ग्राम पाँच मीडियम साइज़ के हमने प्याज दिए और इसी तरीके से बारीक बारीक हमने प्याज को काट लेना है तो प्याज़ को हमने सारे को काट लिया अब हम आधा आलू लेंगे जितना एक मीडियम साइज़ का आधा आलू हमने लेना है और इस तरीके से ये आपको नज़र आ रहा है कि इस तरीके से हमने छोटे छोटे बिल्कुल पतले पतले से बारीक बारीक से स्लाइस कर लेने तो आधा आलू बहुत है पाँच अदद प्याज के लिए और यहाँ पे इसके साथ ही डेढ़ चाय वाली चम्मच चीनी डेढ़ टीस्पून हमने नमक ऐड किया है सॉल्ट ऐड किया है और इसके साथ ही जो पकौड़ों का मसाला है ये इसके ज़ाय ये इसमें धनिया कुटा हुआ धनिया होता है चिली फ्लेक्स दड़ला मिर्चें कुटी हुई ज़ीरा कुटा हुआ अजवाइन कुटा हुआ और अनारदाना कुटा हुआ तो ये चीज़ें होती है तो इसके भी हम तीन चम्मच इसमें डालेंगे इस पकौड़े मसाले की तो ये मसाला आप बना कर इसको घर में रख सकते तो ये मसाला भी हमने शामिल कर लिया है अब इसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे ये मीठा सोडा है काने वाला जो अमूमा हम आटे में रोटियों में डालते तो हाफ टी स्पून यानी आधी चाय वाली चम्मच हमने ये मीठा सोडा शामिल किया है और इसके साथ ही हम इसमें बेसन शामिल करेंगे टोटल 500 ग्राम हमने बेसन लिया है कुछ हमने छोड़ दिया है कुछ हम बाद में डालेंगे तो यहाँ पे हमने 300 सौ इसमें पानी शामिल किया है डेढ़ कप हमने इसमें पानी शामिल किया डेढ़ कप कुछ बेसन हमने रोक लिया ताकि बाद में अगर ज़रूरत पड़े तो इसमें हम शामिल कर लेंगे तो अच्छी तरह से हाथों की मदद से हम इसको बना लेंगे मिक्स कर लेंगे तो यहाँ पे बेसन कुछ कम है जो मज़ीद बकाया का बेसन था वो भी हमने इसमें शामिल कर लिया है टोटल 500 ग्राम बेसन और डेढ़ कप पानी टोटल हमने इसमें शामिल कर लिया है अच्छी तरह से इसको गूँधेंगे इस हमारे इस बेसन तैयार हो गया 10 दस मिनट के लिए इसे साइड पर रखेंगे तो 10 मिनट बाद आप इसे बना सकते इस तरीके से आप दिल में सोच रहे होंगे कि ये बर्तन तो चेंज हो गया तो ये एक दिन की वीडियो थी हमने ये जो इसका बेसन का ये डो है ये दिखाया और दूसरे दिन हम ये इसको पकोड़े बनाने की वीडियो दूसरे दिन हमने है तो इस तरीके से इस तरीके से हमने ये सारे पकोड़े बना लेने बहुत ही आसान तरीका है बहुत ही इजी तरीका है ये कमर्शियल तरीक़ा है पिशावर में इस पकोड़ों को लोग बहुत ही ज़्यादा इंजॉय करते बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं तो घर में आप बनाइए बिल्कुल सिंपल तरीके से जो पिशावरी कमर्शियल पकोड़े होते उसकी रेसिपी हमने आपके साथ शेयर कर ली उम्मीद है आपको ये समझ आ गई होगी अच्छा दोस्तों यहाँ पे हमने इसको तकरीबन पाँच मिनट पका लिए इस पकौड़ों को और हमने इसको निकाल लिया है तो अब हम इसे रेस्ट देंगे तकरीबन पाँच से दस मिनट के लिए आप इसे रेस्ट देंगे ताकि इसे थोड़ी सी हवा लगे और तकरीबन पाँच या दस मिनट बाद हम इसे पकाएंगे तो इन हमारे बिल्कुल क्रिस्पी पकोड़े आएंगे इस तरीके से आप जब भी आपने पकोड़े बनाने हो तो थोड़ा सा उसको निकाल कर उसको रेस्ट दिया करें और दोबारा उसको फ्राई किया करें तो हमने इसको रेस्ट दिया था 10 मिनट और 10 मिनट बाद हम इसे दोबारा फ्राई करें तो अब मज़ीद इसके गोल्डन कलर आने तक, तक तकरीबन पाँच मिनट मज़ीद हम इसे पकाएँगे इस पकौड़ों को तो देखिए दोस्तों माशाल्लाह से बिल्कुल एक प्यारा सा ख़ूबसूरत सा कलर इसका निकल आए तो हमारे पकोडे तकरीबन रेडी है अब हम इसे निकाल लेंगे तो ये देखिए दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त क्रिस्पी किस्म के पकोडे हमारे आए प्याज़ वाले पकोडे तो आप भी घर में ऐसे पकोडे बनाइए रमज़ान में एंजॉय करें इफ्तारी को तो दोस्तों जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें शुक्रिया अल्लाह हाफिज़